हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करेंगे डीवीआर में आपका बीप साउंड, बजट साउंड जैसे टी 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 ऐसा कर देगा हर टाइम। ठीक ना, आप परेशान हो जाइएगा कि इसलिए ये कर क्या रहा है। ठीक ना, वीडियो को कंप्लीट देख लीजिएगा। 3-4 मिनट का वीडियो होगा, आपको फ्री में पूरा बताएंगे। और अगर काम हो जाता है तो चैनल को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, साथ में घंटी के साथ दबा दीजिएगा, क्योंकि हम बहुत सारे टेक्निकल वीडियो डालते रहते हैं इस चैनल पर। ठीक ना, चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए, मान के चलिए अगर आपका CP प्लस कैमरा में टू टू ऐसा आवाज़ आता है तो आपको लॉक खोल लेना और मेन मेन्यू पे क्लिक करना है। इस तरह मेन मेन्यू पे आ जाइएगा। अब यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा फर्स्ट में वीडियो, फिर कैमरा, फिर नेटवर्क, इवेंट, स्टोरेज, डिस्प्ले, अकाउंट, सिस्टम, इन्फो। तो यहाँ पे देखिएगा कि जैसे आपका जो आवाज़ किस तरह होता है वो बताते हैं। जैसे कि एक टाइम पे भी होता है कि अगर आपका टाइम रात के टाइम में टी हो सकता है, दिन का टाइम में टी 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 ना, कंटिन्यू नहीं करेगा, करता है। कैसे करता है? टी टी, कभी कभी टी टी इस तरह करेगा। ठीक ना, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको आना है इवेंट पे। ये जो इवेंट है, आपको माउस का कर्सर यहाँ पे आना है, इवेंट पे और क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको 5 ऑप्शन देखने को मिलता है। फर्स्ट में अलार्म इनपुट देखने को मिलेगा, दूसरे में अलार्म आउटपुट मिलेगा, और ये वीडियो डिटेक्ट। तो आपको वीडियो डिटेक्ट है, आपको यहाँ पे इवेंट के अंदर तीसरे नंबर पे आपको मिलता है वीडियो डिटेक्ट। आपको इस पे आके ओके करना है। उसके बाद यहाँ पे देखिएगा कि आवाज़ जो टी टी कर रहा है वो बजर का साउंड है। ठीक ना, बजर। यहाँ पे देखिएगा, आपको यहाँ पे ये जो बजर लिखा हुआ है, ये बजर का साउंड है, वो टी टी करता है। अब इस साउंड का आपको पूरा क्या इसका मतलब काम क्या है आपको पूरा बताते हैं। ये मोशन डिटेक्शन के अंदर आता है। आप देख सकते हैं मोशन डिटेक्शन, जो ऊपर में देख सकते हैं, वीडियो लॉस, टेम्परेरिंग, इसे दिया गया है। तो ये जो है वीडियो डिटेक्शन के अंदर ये भी सेटिंग है। और इधर अगर आप जैसे वीडियो लॉस होगा तो उसमें भी आप सेट कर सकते हैं कि अरे मेरा कोई केबल काट दिया, तो उस दौरान भी आपको यहाँ पे टी करना लगता है। वीडियो टेम्परिंग है कि आपका इधर उधर हो गया तो उसके दौरान भी आपको टी करेगा। तो मेन चीज़ है यहाँ पे मोशन डिटेक्शन के अंदर यहाँ पे डिफ़ॉल्ट सेटिंग रहता है कंपनी की तरफ से। तो ये जो बजट साउंड है ये अनटिक कर देना है। अब देखिएगा यहाँ ऊपर में लिखा है चैनल 1, इस तरह चैनल 2 पे क्लिक कीजिएगा, अनटिक कर दीजिएगा। फिर ऊपर जाइएगा चैनल 3, फिर अनटिक कर दीजिएगा। फिर चैनल 4, अगर आपका जैसे कि बता दें, अगर 4 चैनल का डीवीआर है तो चारों को एक एक करके इस तरह बंद कीजिएगा। अगर 8 चैनल का है, 8 कैमरा आपके पास लगा हुआ है तो 8 को इस तरह जाके क्लिक कर सकते हैं, अन्यथा ऐसे आप कर सकते हैं। जैसे 5 6 हो गया, फिर यहाँ पे अनटिक कर दीजिएगा। यहाँ पे देख सकते हैं मैं अनटिक कर रहा हूँ एक एक करके, फिर 7वें पर जा रहा हूँ, फिर से अनटिक कर दे रहा हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पे अप्लाई कर देना है। तो अब आपका जो बजर का साउंड है वो नहीं आएगा। तो यहाँ पे देखिए ये जो है बजर आपको रखना चाहिए, क्योंकि ये मोशन डिटेक्शन है। इसका सेटिंग आपको अगर कहिएगा तो हम बता देंगे ये काम कैसे करता है। तो मैं इसे रख लेता हूँ क्योंकि मैं काम है, तो मैं यहाँ पे चैनल 1 पे यहाँ पे क्लिक कर दूंगा। तो ये इसी को बंद कर देना है आपको अपना डीवीआर में, जो मैं बता रहे हैं। ये टिक कर दे रहा है अभी, लेकिन आपको ये इसे हटा देना है, तो आपका टी सा आवाज़ जो है वो नहीं आएगा। मैं इसे फिर से लगा दे रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पे अप्लाई कर देंगे। तो आपको इसी को पूरा अनटिक करके अप्लाई कर दीजिएगा। उसके बाद इसका एक सेटिंग होता है कि जैसे कि यहाँ पे जो रीजन दिया गया देख सकते हैं, यहाँ पे इस पर क्लिक करके इस तरह का पूरा आपको इंटरफेस करना पड़ता है। उसके बाद आपको यहाँ पे ये आपका टाइमिंग सेट होता है, शेड्यूल। देखिए यहाँ पे शेड्यूल सेट के है, आप उसे टी अगर रात का टाइम में अगर कराना चाहते हैं तो यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक कीजिएगा। ये आपका 0 से 24 तक बजता है। जितना जैसे कि मैं यहाँ पे देख सकता हूँ 4:30 बजे भोर तक रखा हूँ यहाँ पे, और इधर रखे हैं 23 बजे से लेकर मतलब 11 बजे के बाद से रखे हैं इस तरह सेटिंग। तो इस तरह आप कर सकते हैं, बहुत आसान है। ठीक है ना, और अगर मैं जैसे बताया उस तरह आप ट्राई कीजिएगा। अगर आपको यह वीडियो पसंद है, वीडियो लाइक कर दीजिएगा। इस और भी टेक्निकल वीडियो देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ में घंटे साथ दबा दीजिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।